फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube चैनल टेरी फ्यूजी टिप्स पर आप सबका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ सर्दी, खांसी, जुकाम से बचने की एक बहुत ही रामबाण औषधि, क्योंकि सर्दियाँ आ चुकी हैं और इस सर्दियों के मौसम में अपनी केयर करना बहुत ही जरूरी है। क्योंकि अगर हम अपनी केयर नहीं करेंगे तो जुकाम और खांसी में जो हालत हो जाती है ना, वो बहुत ही बेकार होती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ जो नुस्खा शेयर कर रही हूँ, ये आपकी सर्दी और खांसी जुकाम से आपको बिल्कुल 100% आपको छुटकारा दिलाएगा। तो दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए 1 गिलास पानी। इसको अच्छे से बॉईल होने के लिए रख दीजिए और इस पानी में आप डालिए एक अदरक का छोटा सा टुकड़ा, जिसको मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। इसके बाद दोस्तों, हम इन दोनों को अच्छे से बॉईल होने देंगे। जब ये अच्छे से बॉईल हो जाए तो आपको क्या करना है, इस पानी को थोड़ा ठंडा होने देना है और आप अब इसमें ऐड कीजिए थोड़ा सा एक बड़ा चम्मच शहद और आप इसमें ऐड कीजिए 1 चम्मच नींबू का रस। इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके आप इसका सेवन कीजिए। दोस्तों, इसको आप दिन में 3 बार आप इसका सेवन कीजिए, गरम ही इसका हल्का सा गुनगुना। ऐसा करने से अगर आपके गले में खराश है, खांसी हो गई है, बहुत ज्यादा तेज जुकाम हो गया है, आपको सर्दी लगी है, तो ऐसे में ये आपको छुटकारा दिलाने में काफी मदद करेगा। दोस्तों, इसके अलावा आप कच्चे अदरक को भी चूस कर इसका सेवन कर सकती है, चबा सकती हैं, तो ये भी आपको बहुत अच्छी रिजल्ट देगा। क्योंकि दोस्तों, अदरक, नींबू का रस और शहद ये बहुत ही अच्छी जड़ी बूटी की तरह काम करते हैं। तो आई होप दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिए। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।